आज मैं करने वाला हूँ 24 आवर ईटिंग आलू खाओगे चैलेंज। इसलिए सुबह सुबह मम्मी को सबसे पहले बोला बना दो अपने हाथों से आलू के गोल पराठे, लेकिन ये तो गोल बना ही नहीं है। फिर भी मैंने इसे खाया क्योंकि आलू है इसके अंदर। स्कूल के टिफिन में भी आलू के पराठे रख लिए और फिर दो कच्चे आलू एक साथ खा गया और मम्मी को बोला आलू के फ्राइज बना दो, तब तक मैं ये कच्चे चिप्स चबाता हूँ। आलू फ्राइज खत्म करके मम्मी से 10 रुपए लिए और शीला की दुकान से जाके ये हरी वाला चिप्स ले आया, लेकिन ये तो अंदर से सफेद है। चिप्स खत्म करके समोसे की दुकान से जाकर समोसा ले आया और मैदे को साइड कर सिर्फ आलू खाया और फिर मम्मी को बोला आलू के चिप्स फ्राई कर दो। अब इसे खाते खाते तो कोई ए भी बोल रहा है तो मुझे आलू सुनाई दे रहा है। नेक्स्ट चैलेंज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, क्या मुझे बिना आलू के 48 घंटे रहने चाहिए। राधे राधे।